भारतीय जनता पक्षाने राज्यसभेची मला उमेदवारी घोषित केल्याबद्दल मी देशाचे पंतप्रधान श्री नरेंद्रजी मोदी देशाचे गृहमंत्री अमित भाई शहा त्याचबरोबर जे पी नड्डा जे भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष आहेत राज्याचे उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसजी आणि महाराष्ट्र भाजपाचे अध्यक्ष श्री बावनकुळे यांचे मनपूर्वक आभार मानतो माझ्यासारख्या नौख्या म्हणणार म्हणजे त्या पक्षामध्ये गेल्यानंतर ताबडतोब ही जबाबदारी माझ्यावर त्यांनी सोपवली हा माझ्यावर टाकलेला फार मोठा विश्वास आहे असं माझं व्यक्तिगत मत आहे आणि त्या विश्वासाला मी सार्थक ठरेन भाजपाचं काम या राज्यामध्ये अधिक वाढेल वाढवण्यासाठी माझ्याकडून संपूर्ण सहकार्याने मदत आणि मेहनत निश्चित मी घेईल आणि महाराष्ट्राचे प्रश्न महाराष्ट्रातले विकासात्मक ज्या कल्पना आम्हा सर्वांच्या आहेत जनसामान्याच्या आहेत त्या राज्यसभेच्या सभागृहाच्या माध्यमातून निश्चित केंद्र सरकारच्या समोर आणून त्याच्यावर न्याय निश्चित मिळेल याबद्दल मला खात्री आहे त्यामुळे या त्यांनी जो विश्वास माझ्यावर व्यक्त केला आणि ताबडतोब ही जबाबदारी राज्यसभेची उमेदवारी देऊन जी या ठिकाणी व्यक्त केलेली आहे त्याबद्दल माझे शब्द अपुरे पडती पडतायत मी त्यांना मनापासून धन्यवाद व्यक्त करतो आज आज भाजपा की राज्यसभा की उम्मीदवारों की घोषणा अभी हुई है और मुझे खुशी है कि आज भाजपा के इस लिस्ट में मुझे यहाँ पर स्थान मिला है उम्मीदवारी देकर इस चुनाव में मुझे उतारा गया है इसलिए मैं देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी देश के गृहमंत्री अमित शाह जी राष्ट्रीय अध्यक्ष भाजपा के श्री जे पी नड्डा जी और महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी और महाराष्ट्र भाजपा के अध्यक्ष श्री बावनकुड़े जी इन सब का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि मेरे जैसे व्यक्ति को तुरंत उन्होंने एक ताकत देने के हिसाब से काम करवाने के हिसाब से मुझे राज्य राज्यसभा में उन्होंने मुझे मौका काम करने का यहाँ पर इरादा उनका घोषित किया है और मे भी मेरी तरफ से जो भी अनुभव आज मुझे है राज्य के प्रशासन में मैं पहले भी सांसद रह चुका हूँ लोकसभा में दो बार उसका पूरा फ़ायदा भाजपा को और ख़ास करके जो देश की जनता की अपेक्षाएं हैं उनका आवाज़ बुलंद करने के लिए निश्चित तौर पर सभागृह में हाउस में उठाऊंगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि सरकार भाजपा की आज है कल भी रहेगी और उस सरकार के द्वारा लोगों के जो अपेक्षाएं हैं उनको पूरा करने में मुझे कामयाबी मिलेगी ऐसे में अपेक्षा करता हूँ उसके मैं सभी श्रेष्ठी जो भाजपा की उनका आभार व्यक्त करता हूँ टुडे द लिस्ट ऑफ द राज्यसभा कैंडिडेट्स ऑफ द भारतीय जनता पार्टी हैज बीन अनाउंस्ड एंड आई एम वेरी ग्लैड टू नो दैट माय नेम द कैंडिडेट फॉर द बीजेपी इन महाराष्ट्र आई थैंक द कंट्रीज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री नरेंद्र जी मोदी Uh, Sri Amit Bhai Shaha, the Home Minister of India, at the same time the National President of the BJP, Mr. J.P. Nadda, Deputy CM of Maharashtra, Devendra Ji, and Maharashtra Bhajapa uh, President, Sri Bhavan Ji, who have been instrumental in uh, getting my name approved for the important uh, assignment. I feel this is uh, uh, the faith this they have uh, put on me. Uh, the opportunity they have given me and uh, newcomer for me as a person like me joining just recently the BJP I think it's uh, more of a faith more of a uh, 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 from these uh, from the BJP side that they have the thing that I am capable and that's why they have entrusted this responsible to me and uh, I'm sure that uh, with this sort of faith they have reposed in me I'll be able to effectively function as a member of the Rajya Sabha at the centre, raise the issues of the common man uh, in the in the centre, and with today's BGP government in Maharashtra and definitely and in in country and definitely in the coming times we will see that we have the BJP government again in in the centre. We'll be carry we'll be able to implement the uh, the issues raised and the problems of the uh, common man of the country be resolved. So I'm grateful to the leadership for giving me this opportunity. अशोक जी अशोक जी मराठवाड़ा रीजन के लिए दो इस बार राज्यसभा की उम्मीदवार घोषित हुई है किस तरीके से देखते हैं खास करके आपके आने के बाद जो मराठवाड़ा रीजन है वो कितना स्ट्रॉन्ग देखिए मैं समझता हूँ सिर्फ मराठवाड़ा ही नहीं नांदेड़ की भी जो बैकलॉग समझूगा पॉलिटिकल बैकलॉग बीजेपी का वो आज इस फैसले से निश्चित तौर पर एक बोनस के रूप में मिला है नांदेड़ से दो विद सांसदों को यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिली है राज्यसभा में एक हमारे साथी है गोपछेड़ है जो भी नांदेड़ से बिलोंग करते हैं और भाजपा के डॉक्टर सेल के वो प्रमुख है महाराष्ट्र के तो उनको भी घोषित किया गया है वो भी नांदेड़ से बिलोंग करते हैं तो मुझे खुशी है कि नांदेड़ दूध शर्कर आयोग जिसे कहते हैं कि दूध के साथ शक्कर भी मिलावट दोनों हो गई है और दोनों मिलने के बाद में मुझे लगता है खुशी का मौका है कि बड़े दिनों के बाद नांदेड़ को दो सांसद राज्यसभा में जाने का मौका बड़े दिनों के बाद मिला है और अभी आने वाला समय भी लोकसभा का सांसद भी नांदेड़ में भाजपा काही होगा इथले तीन सांसद नांदेड देगा असे मी उमेद करतो ठीक आहे तर काही दिवस राव रावण म्हणतील काही दिवस राम म्हणतील काय म्हणायचं ते म्हणू द्या मला त्यांच्या या वक्तव्यावर काहीच या ठिकाणी व्यक्त करायचं नाहीये शेवटी निवडणुका आहेत लोकशाही आहे मतदानाच्या माध्यम लोकसंख्ये लोकांच्या मतातूनच आपल्याला निवडून यायचं आहे आणि मला खात्री आहे की नांदेडला जे बलस्थान जे राजकीय बलस्थान आम्ही निर्माण केलेलं आहे ते अबाधित राहील आणि नांदेडची लोकसभेची जागासुद्धा भाजपाचा आम्ही जिंकून आणू निश्चितच दोन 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 राज्यसभेचे उमेदवार हे एका जिल्ह्यातून मिळण्याचा हा कदाचित क्वचित योग असेल काल पुरा चौदा आहे की अशोक चव्हाण होत राहायची म्हणून माझ्या मनात काय किंवा माझी मागणी काय हे त्यांना कसं कळालं आहे परंतु त्यांना मी शुभेच्छा देतो मी गेल्यामुळे एक चव्हाण तरी आहेत महाराष्ट्रामध्ये जी जिस तरीके से से कल काँग्रेस के जो भी शीर्ष नेतृत्व आहे त्यांनी कहा डर के मारे जिस तरीके की वेव है वहाँ पर लड़ना चाहिए लेकिन अशोक चौहान डर के मारे चले गए वो डरपोक है किस तरीके के शब्दों का उपयोग डर पोक ओवरपोक नहीं रहता है ये तो कहने की बातें है जब हम साथ थे इतने सालों की मुश्किलों में हम किसी से डरे नहीं बल्कि से डरने का सवाल ही नहीं पैदा होता है ठीक है अभी राजनीतिक एलिगेश होते हैं और मैं कोई उनसे प्रशंसा की उम्मीद तो नहीं करता हूं आने वाला समय ही बताएगा कि हम किस तरीके देखो ऐसा कि मैंने राजनीति में कई सालों में काम किया है और जो भी काम किया है उसमें मैं सक्सेसफुल रहा हूँ क्योंकि मेहनत करता हूँ तो ठीक है अब उनके ऊपर जिम्मेदारी है वो बताएं अपना करेज बताएं अपनी ताकत बताएं और कांग्रेस को तो उनकी ताकत से क्या मिलता है ये भी जनता देखेगी रीज़न क्या रीजन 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 हो, हो सकता है? है मुझे लगा है बेटर अपॉर्चुनिटी है मैंने कहा ना मुझे लगा बेटर अपॉर्चुनिटी है उसमें क्या रीजन हो सकता है कांग्रेस राज्य से सेना निर्णय होता राज्य सभी कू तेज गेलो अभी राज्यसभा गेलो नहीं मजा मतदार संघ सुरक्षित है माला लोग आज नहीं अनेक वे आए राज्यसभा जाए कदाचित बहिच वे माँ मैं सूर्या देखते हैं कि ठीक है मैं उनके बारे में अभी कोई वक्तव्य करना उचित नहीं समझता हूँ वो हमारी नेता रही है और

लोग भाजपा के साथ जाना चाहते हैं तो कोई भी चीज़ रुझान के खिलाफ में जाकर कितनी कामयाब हो सकती है ये भी एक प्रश्न चिन्ह है तो मुझे लगा यहाँ बेटर अपॉर्चुनिटी होती है यहाँ काम करने का मौका भी मिल सकता है मैं पहले से कांग्रेस वाला हूँ कांग्रेस में काम किया है मैंने जो भी काम किया उसमें यश मिला है मेरे को सवाल है कि आज जो बदलती हालात है उसके देखते हुए महाराष्ट्र की तैयारियाँ ये कितना चैलेंज स्वीकार करती है ऐसा कुछ मुझे नजर नहीं आ रहा है लेट्स बी वेरी फ्रैंक मैंने उस दिन फैसला किया कि ठीक है हम लोगों की जो मूड है लोगों का जो नेशन का जो मूड है उससे जाएंगे सर महाराष्ट्र से कांग्रेस से प्रभारी चन्नीतला यांनी म्हटले की काँग्रेसबाबत जर तुमची कोणती नाराजी होती त्यांच्यापर्यंत तो कधीही पोहोचवली गेली नाही कीवा तुमची जी काही म्हणणं होतं ते कधीच पक्षापर्यंत तुम्ही पोहोचवलं नाही कालच विशेष गेल अनेक वर्षापासून मी काँग्रेस काम केलेला आहे काँग्रेसची कार्यपद्धती मला माहिती आहे आणि मी अनेक राजकारणात अनेक अनेक चढउतार पाहिलेले आहेत त्यामुळे नाराजी नुसतीच व्यक्त करून उपयोग काय असतो शेवटी असं आहे कुठल्याही गोष्टीचा त्याच्यामध्ये लॉजिकल फॉलोअप ॲक्शन असालं पाहिजे नुसतं त्या ठिकाणी नाराजी व्यक्त करण्यापेक्षा इट शूड विजिबल ॲक्शन टाईमली ॲक्शन विशुड बी टेकन जे दिसत नव्हते वस्तू ते पण ठीक आहे त्यात काय मला बोलायचं नाही सो नथिंग अबाउट कांग्रेस क्या, क्या, क्या के भीतर जो आंतरिक है संगठन कमजोर होते जा रहा है और ये वजह रही क्या कि इतनी <coughs> इतना मजबूती के साथ आप लोगों खड़े होने के बाद भी निचला जो संगठनात्मक जो स्ट्रक्चर था वो कहीं ना कहीं डिस्ट्रॉय हो रहा था किसी हाईजेक होने की कोशिश मैं अभी इस पे कोई कांग्रेस के बारे में टिप्पणी नहीं करना चाहता मैं कांग्रेस छोड़ चुका हूँ भाजपा ज्वाइन कर चुका हूँ कांग्रेस में जो होना है उनके कर्मों का फल होगा मुझे उसमें कुछ कहना नहीं है मैं यहाँ जा मैं यहाँ उतरा हूँ मैदान में और मैं मेहनत करूंगा और जैसे कांग्रेस के लिए मेहनत जितनी ईमानदारी से किया है वैसे ही ज़्यादा ईमानदारी से काम मैं भाजपा के लिए निश्चित तौर पर करूँगा और जो उम्मीदें मुझ, मुझ पर भाजपा के नेतृत्व ने लगाई है उसको ज़्यादा से ज़्यादा पूरी करने का प्रयास मेरा रहेगा

But I am pretty confident that uh, BJP will perform uh, definitely better in, in, in Marathwada as such. Already there a few seats, I think we will add a few more to that. With the combination of Siv Sena, Mr. Shinde, and uh, NCB of Ajit Pawar, these three parties will definitely come together and will avoid any split of votes and should get a fairly good share in that.

चांगले संबंध राहिलेले आहेत त्याच्यामुळे त्यांचा परिचय आहेत आणि त्यामुळे मिलिंद देवरा मी आणि बाकीचेही भाजपचे जे सहकारी ज्यांना तिकीट मिळाले गोपछेडे असतील मेधा कुलकर्णी आहेत सगळ्यांचं मी मनपूर्वक अभिनंदन करतो की ही संधी निश्चित मिळते आहे आणि तिथे हंडोरी नाही दिलं आहे त्यामुळे सभागार त्यांची भेट होईल थँक्यू